We talk about that why we need gene cloning and PCR so importantly, then our answers would be obtaining a pure sample of a gene by cloning. हम एक वेक्टर के अंदर एक डिजायर्ड फ्रेगमेंट ऑफ डीएनए को इंसर्ट करेंगे जिसकी वजह से एक रिकम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल प्रोड्यूस होगा एंड वी इंसर्ट द डीएनए मॉलिक्यूल इनटू द बैक्टीरियम which is transported to the host cell and multiplication of recombinant DNA molecule is being taken down while the division of host cell takes place and numerous cell divisions results in a clone that has bacterial colonies growing on a solid medium. हम एक pure sample तभी produce कर सकते हैं जब हम किसी vector के अंदर अपना gene of interest डालें और उस रिकम्बिनेंट डीएनए को हम किसी भी बैक्टीरियाज के अंदर ग्रो करवाएं सो दैट आफ्टर उसकी ग्रोथ के बाद हम उसके अंदर डिवीजन चेक करें और उसके सेल डिवीजन से हम उसका क्लोन बना सकें. नाउ इफ द प्रॉब्लम अकर्स विद द सिलेक्शन देन वी नीड द पीसीआर और जीन आइसोलेशन बाय पीसीआर. वी कुड प्योरीफाई द जीन as we have said that why what happens with the problem of selection then gene can be isolated and be purified by PCR while in a chain of PCR reaction we see that there are more than 5 to 10 genes which are being amplified and repeatedly sequenced. Now, if we talk about what are the cloning applications, we have ended the topic PCR and now we are on to the applications. That what gene applications has? Gene cloning has a phenomenal impact on the speed of biological research and it is increasing its presence in several areas of everyday life. One of the reasons why biotechnology has received so much attention during the last decade is because of gene cloning. जीन क्लोनिंग का एक बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट रहा है हमारी स्पीड पे वो भी बायोलॉजिकल रिसर्च में. ये अपनी प्रेजेंस हर एरिया में हमारी डे टू डे लाइफ में शो करता है. इसी की वजह से आज बायोटेक्नोलॉजी ने लास्ट कुछ इयर्स में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट की है. वाइल इफ वी टॉक अबाउट इफ फॉर द प्रोडक्शन ऑफ रिकम्बिनेंट प्रोटीन then they are normally produced in a very small amount including the growth hormone example insulin blood clotting factor 8 in hemophilia. If we talk about the production of protein from a clone gene it is defined as non-pathogenic organism would circumvent these problems. However prior to the advent of gene cloning and protein production via recombinant DNA techniques these molecules were purified from animal tissues or donated human blood. अगर हम इनकी जीन क्लोनिंग की बात करें और प्रोटीन प्रोडक्शन की बात करें रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्निक से तो पहले सबसे पहले हमें एनिमल टिश्यूज को या डोनेटेड ह्यूमन ब्लड से हमें उसका जीन आइसोलेट करना होता है और आइसोलेट करने के बाद हमें ये भी पता होना चाहिए कि इसके ड्रॉबैक्स कमियाँ क्या हैं including slight functional differences in the non-human proteins and possible viral contamination. Kuch slight difference hoga hamare non-human proteins mein aur kuch possible viral contamination bhi ho sakta hai. That is why a gene for an important animal or plant protein can be taken from its normal host, inserted into a cloning vector and introduced into a bacterium. एक जीन importantly हम एक प्लांट और एनिमल के हेल्दी होस्ट से लेते हैं उसे इंसर्ट करवाते हैं क्लोनिंग वेक्टर में और उसको बैक्टीरियम के अंदर इंट्रोड्यूस करवा देते हैं सो दैट हम उसकी बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ कॉपीज प्रोड्यूस कर सकें. इफ मैनिपुलेशंस आर परफॉर्म्ड करेक्टली देन द प्रोटीन्स सिंथेसाइज्ड बाय द बैक्टीरियल सेल. अगर ये सब कुछ प्रोसेसेस बहुत अच्छे से की जाती हैं तो हम प्रोटीन को सिंथेसाइज कर सकते हैं इन बैक्टीरियल सेल. बट
if we talk about the reproduction of recombinant proteins in a picture or a pictograph, then as you see that RT-PCR product obtained from mRNA is to be restrictively digested by the compatibly restriction enzyme and with an expression vector which is to be produced any further. Now, isolation of desired fragments and ligation is done so as to transform or transfect into suitable host cell. हमने RT-PCR के प्रोडक्ट से जो ऑप्टेन किया था mRNA, उसको रेस्ट्रिक्शन डाइजेस्ट करवाया बाय यूजिंग रेस्ट्रिक्शन एंजाइम. हमारे एक्सप्रेशन वेक्टर में से हमने उस जीन के पार्ट को आइसोलेट कर लिया और जो हमारा आइसोलेटेड पार्ट था, फ्रैगमेंट था, उसको हमने इंसर्ट करवा दिया सो दैट उसको ट्रांसफेक्ट किया जाए होस्ट सेल में और बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ कॉपीज बना सके इन फर्मेंटेशन वेसल. वाइल प्यूरिफाइंग द प्रोटीन फ्रॉम सुपरनेटेंट और आउट ऑफ प्लाज्मा वी कुड रिक्वायर कैन गेट द रिक्वायर्ड प्रोटीन. अगर हम प्यूरिफाई कर लेंगे उसको सुपरनेटेंट में से और साइटोप्लाज्म में से, तो हमें हमारा डिजायर्ड जीन मिल सकता है. एक्सप्रेशन ऑफ फॉरेन जीन्स इन ईकोलाई. एक्सप्रेशंस क्या होंगी फॉरेन जीन्स की ईकोलाई में? Expression of foreign gene in E. coli is dependent on the collection of signals around the gene. These signals, which are short sequence of nucleotides, advertise the sequence of the gene and provide instructions for the transcription and translation apparatus of the cell. The three most important signals for E. coli genes are: किसी भी foreign gene की E. coli के अंदर हम सिग्नल्स सराउंडिंग द जीन्स को चेक कर सकते हैं. वाइल ये सिग्नल्स ऐसे होते हैं जो शॉर्ट सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स के अंदर से आते हैं और वो अपने प्रेजेंस को भी बताते हैं और इंस्ट्रक्शंस भी देते हैं ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन अपैरेटस को किसी भी सेल में. ये सिग्नल्स ई कोलाई के कैसे कैसे होते हैं अगर हम बात करें, तो सबसे पहले आता है प्रमोटर, फिर आता है टर्मिनेटर, एंड देन इट कम्स विद द राइबोसोम. नाउ अगर हम इसकी बात करें तो प्रमोटर इज विच एट ट्रांसक्रिप्शन शुड स्टार्ट. प्रमोटर एक वो पार्ट होता है जहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन को स्टार्ट होना चाहिए. टर्मिनेटर एक ऐसी पोजीशन होती है ट्रांसक्रिप्शन की जहाँ पे उसे स्टॉप होना होता है. And which it there is a third point, that is the ribosome binding site. A short sequence nucleotide sequence recognized by a ribosome as the point at which it should attach to the mRNA molecule. Ek ribosome binding site bhi hoti hai jo ek short nucleotide sequence ko recognize karti hai, uska pata lagati hai और वहीं पे आके mRNA मॉलिक्यूल को अटैच होना होता है. ये एक ऐसे प्रोसेस के साथ होता है जिसमें तीन साइट होंगी और उसके अंदर एक से रेप्लिकेशन स्टार्ट होगी, एक से रेप्लिकेशन ख़त्म होगी और एक के ऊपर आके राइबोसोम अटैच करता है जहाँ पे हमारा mRNA मॉलिक्यूल जो है वो अटैच होगा और राइबोसोम बाइंडिंग साइट उस सीक्वेंस को पता लगा के रखेगा. The foreign gene is inserted into a vector in such a way that the gene is placed under control of a set of E. coli expression signals. Cloning vehicles which provide these signals and which can therefore be used in the production of recombinant protein are called expression vectors. एक foreign gene को insert किया जाता है एक vector में कुछ इस तरह से कि वो एक पूरे set of E. coli expression signals के under रहे. कि ई कोलाई के अंदर अगर हम उस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को डालें तो वो उसकी कॉपीज बना सके. क्लोनिंग व्हीकल्स हमें वो सिग्नल्स प्रोवाइड कर सकते हैं और करवाते हैं जिसकी वजह से हम प्रोडक्शन ऑफ रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन कर सकते हैं और ऐसे वेक्टर्स को हम एक्सप्रेशन वेक्टर्स कहते हैं. नाउ देयर इज एन एफिशिएंट एक्सप्रेशन which requires a strong promoter.
as the foreign gene is inserted so as to show that a ribosome binding sequence and a terminator is included in it. While if we talk about the foreign gene is inserted into a unique restriction site present in the middle of expression at the signal cluster, so a cassette is formed by these expression signals in most of the vectors. अगर हम किसी भी फॉरेन जीन को एक रेस्ट्रिक्शन साइट पे देखें तो वो मिडल ऑफ द एक्सप्रेशन सिग्नल क्लस्टर के पे होता है, यानी कि कोई भी जीन अगर हम इंसर्ट करते हैं किसी भी यूनिक रेस्ट्रिक्शन साइट पे तो वो उसके मिडल ऑफ द एक्सप्रेशन क्लस्टर पे होता है, यानी कि अगर एक जीन ए है, अगर उसको हमने इंसर्ट किया एक रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन में, तो उस रिकॉम्बिनेंट वेक्टर के अंदर एक स्पेसिफाइड रेस्ट्रिक्शन साइट होगी जहाँ पे वो उसको रिकॉग्नाइज करेगा और वहीं पे अटैच करेगा. सो अ कैसेट इज फाउंड बाय दीज एक्सप्रेशन सिग्नल इन द मोस्ट ऑफ द वेक्टर्स. एक तरह से कैसेट बन जाती है, एक स्पेसिफाइड सिग्नल्स होते हैं जो उस डिजायर्ड जीन को वहाँ पर पकड़ के रखते हैं. Ligation of foreign gene into the cassette therefore places in the ideal relative position of the expression signals. Ligation of foreign gene ka us cassette ke andar usko uski ideal position yani ki aisi position jis pe usko aana hai wahin pe pahuncha dete hain. Jab bhi foreign gene insert kiya jata hai ek restriction site mein उसको फ्यूज करने के दो रीडिंग फ्रेम्स होते हैं. एक जो हाइब्रिड जीन स्टार्ट करता है ई कोलाई सेगमेंट में, दूसरा जो प्रोग्रेस पहले से हुई होती है विदाउट ब्रेक, किसी भी ब्रेक के बिना किसी भी कोडोन में ऑफ फॉरेन जीन या फिर उस रिस्पेक्टिव जीन के कोडोन के अंदर कोई ब्रेक नहीं होता और वो प्रोग्रेस यूं की यूं होती है. द प्रोडक्ट ऑफ जीन एक्सप्रेशन इज देयरफॉर अ हाइब्रिड प्रोटीन कंसिस्टिंग ऑफ शॉर्ट पेप्टाइड कोडेड बाय द ई कोलाई रीडिंग द फ्रेम फ्यूज टू द अमीनो टर्मिनस ऑफ द फॉरेन प्रोटीन. उस प्रोडक्ट का जीन एक्सप्रेशन का एक हाइब्रिड प्रोटीन होता है जिसके अंदर शॉर्ट पेप्टाइड्स होते हैं जो कोड किए होते हैं ई कोलाई रीडिंग फ्रेम ने. जब ई कोलाई रीडिंग फ्रेम कोड करेगा तभी वो शॉर्ट पेप्टाइड एक हाइब्रिड प्रोटीन को किसी भी जीन एक्सप्रेशन से चेक कर सकता है. अगर हमने कोई भी जीन एक्सप्रेशन का प्रोडक्ट है, दैट इज कोई भी हाइब्रिड प्रोटीन बना है, उसकी शॉर्ट पेप्टाइड्स होंगी जो ई कोलाई रीडिंग फ्रेम उसको चेक कर सकता है एट द अमीनो टर्मिनस पोजिशन. Now it is shown like foreign gene of interest and a plasmid vector is shown and the plasmid vector is PUC18 that is shown with the ORI origin of replication, while at the ligation reaction there is a ligase enzyme present and forms a recombinant plasmid. After which, with the competent E. coli bacteria like DH5, a transformation reaction is done by heat shock method or electroporation method. हमारा gene of interest जो भी है वो और दूसरी तरफ हमारा plasmid expression vector होता है, वो ampicillin resistance gene के साथ होता है और डीफॉस्फोराइलेटेड होता है, जैसे कि एग्जांपल PUC18. इसके अंदर लाइगेशन रिएक्शन होती है लाइगेज की मदद से और हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट जो है वो रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड के अंदर अटैच हो जाता है, जिसके बाद ई कोलाई बैक्टीरिया जो है वहाँ पर आकर एक ट्रांसफॉर्मेशन रिएक्शन करता है जो दो मेथड से होती है, पहला हीट शॉक मेथड और दूसरा इलेक्ट्रोपोरेशन मेथड.
जिसके बाद उसे हम इंक्यूबेशन के अंदर रखते हैं 1 घंटे के लिए और 37 डिग्री सेल्सियस पे। आफ्टर विच द सेल स्प्रेडिंग एंड सिलेक्शन ऑफ पॉजिटिव क्लोन्स इज डन, जिसके बाद हम सेल स्प्रेडिंग करते हैं और सिलेक्शन होता है पॉजिटिव क्लोन्स का, एग्जाम्पल एम्पिसिलीन एलबी अगार प्लेट्स। अब इस सेल स्प्रेडिंग के बाद जो हमने पॉजिटिव क्लोन्स का सिलेक्शन कर लिया है उसी की ग्रोथ होगी और उसी का ही प्रोटीन का प्रोडक्शन होगा। लाइक एन एग्जाम्पल IPTG मीडियम इज बीइंग बेस्ट फॉर द प्रोटीन ओवर प्रोडक्शन एज देर शोन विद द बैक्टीरियल कॉलोनीज दैट दे आर सर्वाइविंग एंड द कॉलोनी फॉर्मेशन इज बीइंग डन, वाइल देर इज ऑल्सो शोन दैट सम ऑफ द सेल डेथ इज डन। Now, if we talk about what are the problems with the production of recombinant protein in E. coli, like in the last slide, we have already done the transformation of E. coli bacteria. We have done PCR, we have done gene cloning, we have started the transformation of E. coli bacteria. हमने PCR, gene cloning और transformation of E. coli bacteria अभी पीछे पड़ चुके हैं, लेकिन अब हमें प्रॉब्लम्स का पता लग होना चाहिए कि किसी भी रिकम्बिनेंट प्रोटीन की ई कोलाई के अंदर क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। अगर हम प्रोडक्शन कर रहे हैं रिकम्बिनेंट प्रोटीन का, तो उसके अंदर हमें फॉरेन जीन्स जो क्लोन होने हैं ई कोलाई में, वो 2 कैटेगरीज में रखने होंगे। फर्स्ट दैट आर due to the sequence of foreign gene and due to the limitations of E. coli as a host for recombinant protein synthesis. First problem ये होगी कि उसका sequence जो है foreign gene का, वो problem cause करेगा उसकी production में जब उसको recombinant protein के लिए डाला जाएगा। दूसरा सबसे बड़ा इसका disorder या limitation ये होगी कि ई कोलाई कुछ रिकम्बिनेंट प्रोटीन के लिए ही सिंथेसाइज करते हैं। कुछ रिकम्बिनेंट प्रोटीन जब हम डालेंगे उस रिकम्बिनेंट डीएनए के अंदर, तो ही वो रिकम्बिनेंट प्रोटीन सिंथेसिस करेगा। प्रॉब्लम्स और बहुत होती हैं फॉरेन जीन के लिए, लाइक द फॉरेन जीन माइट कंटेन इंट्रॉन्स। फॉरेन जीन के अंदर इंट्रॉन्स हो सकते हैं विच कॉज प्रॉब्लम्स एंड डजंट पॉजेस द नेसेसरी मशीनरी फॉर रिमूविंग इंट्रॉन्स फ्रॉम द ट्रांसक्रिप्ट्स, और ई कोलाई उन मशीनरी को रिमूव नहीं कर सकता जो जरूरी है इंट्रॉन के ट्रांसक्रिप्ट के लिए। नाउ फॉरेन जीन माइट ऑल्सो कंटेन सीक्वेंसेस दैट एक्ट एज टर्मिनेशन सिग्नल्स इन ई कोलाई। फॉरेन जीन जो हमने आइसोलेट किया हुआ है और उसको हमने इंसर्ट करना है रिकम्बिनेंट प्रोटीन में, वो टर्मिनेशन सिग्नल्स की तरह भी एक्ट कर सकता है ई कोलाई में। ई कोलाई के साथ क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं? ई कोलाई माइट नॉट प्रोसेस द रिकम्बिनेंट प्रोटीन करेक्टली। ई कोलाई जरूरी नहीं है के प्रोसेस कर पाए उस रिकम्बिनेंट प्रोटीन के साथ। ई कोलाई माइट नॉट फोल्ड द रिकम्बिनेंट प्रोटीन करेक्टली। इफ द प्रोटीन डजंट टेक अप इट्स करेक्टली फोल्डेड टर्शियरी स्ट्रक्चर, देन इट यूजली इन इनसॉल्यूबल एंड फॉर्म्स एन इंक्लूजन बॉडी विद इन द बैक्टीरियम। ई कोलाई ऐसा भी कर सकता है कि रिकम्बिनेंट प्रोटीन के फोल्ड्स को करेक्टली देख ना पाए, और उसके चेक ना कर पाने की वजह से उसका इनकरेक्ट फोल्डेशन टर्शरी स्ट्रक्चर को इनसॉल्यूबल बना सकता है और इंक्लूजन बॉडीज यानी कि एक आउटग्रोथ की तरह शो कर सकता है एक बैक्टीरियम के अंदर। ई कोलाई ऐसा भी कर सकता है कि वो डिग्रेड कर दे रिकम्बिनेंट प्रोटीन को। ई कोलाई माइट डिग्रेड द रिकम्बिनेंट प्रोटीन।
The problems associated with the obtaining high yields of active recombinant protein from genes cloned in E. coli have led the development of the expression system for higher organism. Yeast and fungi can be grown just as easily as bacterium in continuous culture and may express a cloned gene from a higher organism. Kuch problems high yields ki bhi hoti hain jo recombinant protein ki hoti hain, जो हम E. coli के अंदर अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट के लिए ग्रो कर रहे हैं, इसकी जगह यीस्ट और फंगे के अंदर भी E. coli को ग्रो करा जा सकता है उस जीन को जो हमने क्लोन करना है. वाइल विद द रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन फ्रॉम यीस्ट हाउ इट इज डन लाइक टेकिंग एन यीस्ट Saccharomyces cerevisiae. It is the most popular microbial eukaryote for recombinant protein production. Clone genes, which are often placed under the control of Gal-galactose epimerase, enzyme involved in the metabolism of galactose. The Gal promoter is induced by galactose regulation of the expression of a clone gene. However, if we see that yielding of recombinant proteins are relatively high, but Saccharomyces cerevisiae is unable to glycosate animal proteins correctly and lacks an efficient system for secreting proteins into the growth medium. अगर हम yeast की बात करें Saccharomyces cerevisiae की, तो ये भी recombinant protein produce कर सकता है. जैसे कि हमें पता है कि ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर माइक्रोबियल यूकैरियोट है और इसके लिए हमें जो भी क्लोन करना है जीन वो एक गैल प्रमोटर के अंडर रखा जाता है जो इसको गाइड करता है फॉर कोडिंग ऑफ गैलेक्टोज एपीमरेज एक एंजाइम दैट इज गैलेक्टोज एपीमरेज इसकी जीन कोडिंग के लिए ये कंट्रोल करता है गैल प्रमोटर को. गैल प्रमोटर जो है वो इंड्यूस किया जाता है बाय गैलेक्टोज विच इज द रेगुलेटिंग एक्सप्रेशन ऑफ अ क्लोन जीन जो एक रेगुलेट करने वाली एक्सप्रेशन होती है किसी भी जीन की. इसकी यील्ड बहुत ज़्यादा हायर होती है और Saccharomyces cerevisiae अनेबल होते हैं नहीं कर पाते हैं बल्कि glycosylate animal proteins को correctly recombinant. Otherwise, it is said that it lacks an efficient system for secreting proteins into the growth medium. ये एक बहुत efficient system, बहुत ज़्यादा ज़रूरी system नहीं रखते हैं अपने में जिसकी वजह से कुछ proteins को secrete किया जाता है growth medium के अंदर जिसकी वजह से ये बहुत इजीली अलग किए जा सकते हैं और बहुत कम प्यूरिफाई होते हैं जिसकी वजह से इसका ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक यानी कि कमी होती है. अब रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन को हम प्रोड्यूस करना चाहते हैं फ्रॉम फिलामेंटस फंगी. दैट रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन आर प्रोड्यूस्ड फ्रॉम फिलामेंटस फंगी लाइक वी हैव सीन इन द प्रीवियस स्लाइड के Saccharomyces cerevisiae से किया जा सकता है बट दैट इज वेरी लेस इफेक्टिव एंड वेरी लेस वी गेट द प्यूरिफाइड प्रोडक्ट. नाउ व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ द फंगी इन रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन प्रोडक्शन. ये कितने ज़्यादा एडवांटेजियस होता है हमारे लिए कि ये बहुत ज़्यादा ग्लाइकोसेशन प्रॉपर्टीज़ के साथ होता है. इसके अंदर क्षमता होती है कि ये सिक्रेट कर सके प्रोटीन को इनटू द ग्रोथ मीडियम. ये दोनों प्रॉपर्टीज़ हमारे Saccharomyces cerevisiae के अंदर नहीं होती हैं. एक वुड रॉट होती है जिस फंगस का नाम होता है ट्राइकोडर्मा रेजी. ये इसकी नेचुरल हैबिटेट में सेलुलोटिक एंजाइम्स को डिग्रेड करता है वुड पे जहाँ पर भी ये रहता है. ये फंगी प्रोड्यूस करती है रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन को
ऐसे में जहाँ पे एयर प्यूरिफिकेशन होता है। फंगस एस्पर्गिलस न्यूडिलेंस भी बहुत पॉपुलर है, बहुत जाना माना है फॉर रिकॉम्बिनेंट प्रोडक्शन ऑफ प्रोटीन, वाइल फॉर द एक्सप्रेशन वेक्टर्स ऑफ एस्पर्जिलस न्यूडिलेंस यूजली कैरी द ग्लाइकोएमाइलेज प्रोमोटर इंड्यूस्ड बाय स्टार्च एंड रिप्रेस्ड बाय ज़ाइलोज। जो एक्सप्रेशन वेक्टर्स हैं एस्पर्जिलस न्यूडिलेंस की, ये एक ग्लाइकोएमाइलेज प्रोमोटर को रखते हैं अपने साथ, जो किससे इंड्यूस होता है, स्टार्च से, और रिप्रेस यानी कि कम किससे होगा, बाय ज़ाइलोज। एक अगर इसको बढ़ाता है तो दूसरा कम भी करता है। बढ़ाने वाला एंजाइम स्टार्च है और कम करने वाला ज़ाइलोज है। अगर हम बात करें कि एनिमल सेल रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन के प्रोडक्शन में कैसे हेल्पफुल हो सकता है, अभी हमने इकोलाई, सैक्रोमाइसिस सेरेविस, फंगस विच कंटेन्स एस्पर्जिलस न्यूडिलेंस को देखा। ये सब के अंदर रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन का प्रोडक्शन हो सकता है, लेकिन क्या सेम एनिमल सेल के अंदर भी हो सकता है? फॉर दैट द प्रोटीन्स विद अ कॉम्प्लेक्स एंड एसेंशियल ग्लाइकोसिलेशन स्ट्रक्चर्स विच माइट बी द ओनली टाइप ऑफ होस्ट विद इन द सेल एंड दैट इज द एक्टिव प्रोटीन विच कैन बी सिंथेसाइज्ड। प्रोटीन्स के लिए किसी भी कॉम्प्लेक्स और एसेंशियल ग्लाइकोसिलेशन स्ट्रक्चर्स में, ग्लाइकोसाइलेशन स्ट्रक्चर्स वो ग्लाइकोसिलेशन स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसे हम प्रोमोटर पे इसको ग्लाइकोसिलेट करते हैं ताकि ये एक रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन को प्रोड्यूस कर सकें। ये बहुत ज़रूरी होते हैं एनिमल सेल में, और ये अकेले ही होस्ट होते हैं जो एक्टिव प्रोटीन को बना सकें। अगर हम कोई प्रॉब्लम देखें एनिमल सेल लाइंस में, तो वो ये होती है कि इसे कोई सॉलिड सरफेस चाहिए जिसके ऊपर ये ग्रो कर सकें, और कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी होती हैं जो उसके कल्चर वेसल के डिज़ाइन में आती हैं। जिस कल्चर वेसल के अंदर हम उसको रखेंगे उसका डिज़ाइन परफेक्ट होना चाहिए एनिमल सेल्स की ग्रोथ के लिए। रेट ऑफ ग्रोथ और मैक्सिमम सेल डेंसिटी एनिमल सेल की किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अगर साथ देखी जाए तो वो बहुत लिमिटिंग होती है, बहुत कम होती है रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन की। अगर दो प्रोमोटर्स को यूज़ किया जाए ममेलियन सेल्स के अंदर, तो हीट शॉक प्रोमोटर दैट इज़ ह्यूमन का HSP70 जीन, जिसे हमने इंड्यूस किया टेम्परेचर 40 डिग्री सेल्सियस पे एक माउस मेथैलोथिनियोनिन जीन प्रोमोटर के अंदर, जो किससे स्विच ऑन होता है, जिंक सॉल्ट से किसी भी कल्चर मीडियम में।